हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। तो आज दिखाती हूँ मैं आपको बहुत ही पवित्र चीज़ जो हमारे पूजा पाठ में बहुत ही शुभ माना जाता है। तो ये है ब्रह्म कमल। ये हिमालय में पाया जाता है ब्रह्म कमल का फूल। ये ब्रह्मा जी को समर्पित पुष्प है। और इस ब्रह्म कमल की खासियत ये होती है कि जैसे जैसे शाम होती है वैसे ऐसे खिलना शुरू हो जाता है। और सुबह 3 और 4 बजे के टाइम ये पूरी तरह से खिल जाता है। और जैसे ही धूप आती है वैसे ही वापस श्रिंक हो जाता है। तो ये है